নমস্কার খবর সময় বাংলায় আপনাদের স্বাগত আপনাদের সাথে আমি শুভম এই মুহূর্তে উপস্থিত রয়েছি শিলিগুড়ি মহানন্দা নদীতে মহানন্দা নদীতে এক যুবক বারো বর্ষীয় যুবক সে কিন্তু তলিয়ে গিয়েছে এবং সেই কারণে এই মুহূর্তে কিন্তু এন টিম তাদের কাজ চালাচ্ছে আমরা চেষ্টা করবো সেই ছবি আপনাদের সামনে তুলে ধরার জন্য এনডিআরএফ এর টিম এই মুহূর্তে কাজ চালাচ্ছে জানিয়ে রাখা প্রয়োজন গতকাল আড়াইটা থেকে তিনটে নাগাদ সেই যুবক কিন্তু তলিয়ে যায় রেল ব্রিজ যে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন স্ক্রিনে সেই রেল ব্রিজ সংলগ্ন এলাকায় স্নান করছিল বন্ধুদের সাথে সেই যুবক এবং সেই সময় কিন্তু তলিয়ে যায় এবং গতকালেও গতকালকেও কিন্তু এনডিআরএফ এর টিম সেই যুবকের খোঁজ চালিয়েছে মহানন্দা নদীতে তবে খুঁজে না পেয়ে আজ ফের এনডিআরএফ এর টিম এই মুহূর্তে কিন্তু খোঁজ চালাচ্ছে গোটা ঘটনা ঘিরে কিন্তু এলাকায় ব্যাপক চাঞ্চল্য রয়েছে এই মুহূর্তে সরাসরি সেই লাইভ আপডেট আমরা তুলে ধরছি আপনাদের সামনে শিলিগুড়ি থেকে এখানে যারা উপস্থিত রয়েছে তাদের সাথে একটু কথা বলার চেষ্টা করব भैया क्या हाँ, क्या हुआ था बात कल एक्चुअली में हमारे यहाँ के कुछ बच्चे जो हैं वो आए थे नदी में नहाने के लिए नदी बगल में तो नहाने ऐसे आते हैं तो होने वजह से एक बच्चा डूब गया ग्यारह बारह साल का बच्चा है लेकिन वो बच्चा के डूबने के बाद में ही हम लोग ने स्थानीय पुलिस से संपर्क किया प्रधान नगर थाना भी आई देखी रात में दस ग्यारह बजे के बीच में एनडीआरएफ की टीम में जहाँ सुनने माया आई है लेकिन गोताखोर तो था लेकिन कोई नदी में नहीं उतरा उनको रात में ही सर्च अभियान जारी करना चाहिए लेकिन उन्होंने ये सर्च अभियान रात में ही इनको तलाशी करने से नहीं किया आज भी अभी आधा घंटा पहले वो लोग आए हैं ना उनके पास सेफ्टी जैकेट है छह आदमी की टीम है उस छह आदमी भी जो इंचार्ज है वो सेफ्टी जैकेट पहन के बाहर खड़े हैं और दो टीम उनकी और हमारे लोकल चार पांच आदमी लड़के लोग वो नदी में उतरे हैं वो कह रहे, रहे हैं एनडीआरएफ का कहना है वो रस्सी पकड़े हुए हैं यार उनका काम है खोजना की रस्सी पकड़ना आप नेट लेके आओगे आप प्रॉपर इक्विपमेंट के साथ आओगे किसी का जिंदगी का सवाल है माँ बाप परेशान है कल से वो लोग भगवान के आस लगाए हुए सारी प्रशासन के पास जा रहे हैं लेकिन यहाँ प्रशासन एकदम लापरवाह जैसा है जैसे कुछ हुआ ही ना हो आए हैं दस मिनट वो ब्रिज से लेकर दो सौ मीटर भी नहीं हुआ है बस सर्च किए एक रस्सी के सहारे चल के जैसे मान लो नदी में क्या कर रहे हैं और बस चले गए हैं बिना किसी साधन के मुझे जहां तक पता चला कि रात में बैरिकेड खुला हुआ था फुलवारी के केनल का बैरिकेड खुला हुआ था इन एनडीआरएफ की तरफ से कहना कि हमने फुलवारी बैरिकेड में गए लेकिन जहां तक मुझे पता है कि वहाँ पे कोई नहीं गया है तो ऐसे में तो नहीं होगा नहीं ये तो सरासर लापरवाही नजर आ रहा है आप किसी की जिंदगी के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं मुझे पता है कि बच्चे का पता नहीं क्या होगा लेकिन माँ बाप को तो बेटा तो मिलना चाहिए इधर बिल्कुल ये लोग बस आके टाइम पास करके गए हैं जो बच्चा खो गया है उसका नाम क्या था नाम अरविंद अरविंद पासवान कितना लगभग उम्र ग्यारह बारह साल का बच्चा ग्यारह बारह साल का दो तीन बच्चा आया था खेलने के लिए उसमें दो बच्चा निकल गया और एक बच्चा गलती से ये हो गया है लेकिन जाहिर सी बात है अगर कल से ही प्रशासन तैनात रहता कल से ही अगर वो पूरे नेट के साथ जाल के साथ यहाँ पे कहीं पे मान लीजिए बैरिकेड करके नेट को लगा करके और प्रोपर खोजते तो शायद कल में ही मिल गया रहता मतलब इंडिया नहीं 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 न प्रशासन की तरफ से कोई इंटरेस्ट आप प्रशासन का कोई देख रहे हैं तो प्रशासन को अपनी मुस्तैदी से करना चाहिए नहीं इंडिया अरब के साथ सहयोग करके काम करवाना चाहिए बोलो, ये नहीं हुआ है कहीं न कहीं कही लापरवाही है प्रशासन की तरफ से नहीं तो कल वो मिल जाता बच्चा जा आज 24 घंटा हो गया लेकिन कोई बच्चा का पता नहीं चल रहा है जब हम लोग को साथ नहीं देगा तो हम लोग क्यों देगा के साथ रहे? जैसे पानी जांच वाला आया नेट लेके आता नहीं। पानी तक छाप के কিন্তু তারা তাদের তারা তাদের বোর্ড নিয়ে সিআরএফ কিন্তু প্রপার ইকুইপমেন্ট নিয়ে তারা তাদের সার্চ অভিযান চালায়নি সেই জন্যই কিন্তু দুপুরের ঘটনা আড়াইটা তিনটা নাগাদ এই যুবক কিন্তু নদীতে তলিয়ে যায় এবং তারপরে পুলিশ প্রশাসন এবং এনডিআরএফের টিম আসে এলাকাবাসীদের বক্তব্য রাতে অনেক রাতে এনডিআরএফের টিম একবার কিন্তু এই এলাকায় অভিযান চালিয়েছে এবং তারপর আজ কিছুক্ষণ আগেই এন ডি টিম অভিযান শুরু করেছে এই মুহূর্তে মহানন্দা নদীতে তারা কিন্তু বোর্ড নিয়ে এনডিআরএফের যে বোর্ড নিয়ে রয়েছে সেই বোর্ড নিয়ে এই মুহূর্তে কিন্তু তারা অভিযান চালাচ্ছে সকলেই কিন্তু আশাবাদী রয়েছে সেই যে এগারো থেকে বারো বছরের যে বাচ্চাটি সেই বাচ্চাটিকে যেন খুঁজে পাওয়া যায় কারণ প্রায় চব্বিশ ঘন্টা পেরিয়ে গিয়েছে সেক্ষেত্রে কি পরিস্থিতি রয়েছে সে বাচ্চাটির তা কিন্তু বলা যায় না তবে যাই হোক বাচ্চাটিকে যেন খুঁজে পাওয়া যায় সেই আশাই কিন্তু রয়েছে এলাকাবাসীদের গোটা ঘটনা ঘিরে কিন্তু এলাকায় ব্যাপক চাঞ্চল্য রয়েছে এই মুহূর্তে আমরা সরাসরি সেই লাইভ আপডেট সরাসরি সেই লাইভ আপডেট এই মুহূর্তে আমরা তুলে ধরলাম আপনাদের সামনে শিলিগুড়ি মহানন্দা নদী থেকে পরবর্তীতে শহরের আরও নানান আপডেট নিয়ে জড়িত থাকবো আমরা ততক্ষণ দেখতে থাকুন খবর সময় চোখ রাখুন খবর সময় বাংলায়